कहते हैं अंत ही प्रारंभ है, लेकिन अंत है क्या? अब साधारण परिभाषा में देखें तो आत्मा के शरीर का त्याग है अंत। लेकिन आत्मा तो अमर है। जब अमर है फिर प्रारंभ क्या है? जीवन तो एक चक्र है और जीव उस चक्र का बदलता शरीर। उस चक्र का ना तो अंत है और ना प्रारंभ।